Good morning and welcome to another vlog. How can you think about the look अभी? यार मैं घर के चप्पल पहन के आ गई हूँ. I'm going. यार लोग बैडमिंटन खेल रहे हैं. भैया आपको मजा आ रहा है हमारे साथ घूम के? Oh, you've been a part of our long distance journey. नहीं कुछ नहीं होता है इतना ओवर एक्टिंग मत करो. I was still fine कि मैं अपने घर पे अकेले New Year's मना लूँगी. क्या मैंने गिव का क्वेश्चन बताया? And if they are rejecting me for that, I'm sorry. मैं नहाने नहीं वाला था, मैं सोचा नहाएगी लो भाई. पलट के दिखा, आउटफिट दिखाओ, पूरा आउटफिट चेक. निकलो, लेट हो रहे हो तुम. Stop being. Okay, पेस्ट मेरा बिल्कुल खत्म हो गया. I can still see the red, so I'm not throwing it. मैं दबा के निकालूंगी इसमें से बॉल. Oh yes. So दीदी लंच में एग भुर्जी ऑलरेडी बना चुकी है, but I need to do my breakfast पहले. So we have one coconut, second coconut, and the third one. मैं 3 दिन से ना थोड़ा कोकोनट पी नहीं रही हूँ. I'm guessing आज पूरे दिन में सिर्फ कोकोनट वाटर पीऊंगी और मे बी शाम को मैं सबको पिलाऊंगी. This is actually a wine opener, but we use it to open coconuts. A few moments later. Hi everyone. Oh God. So it's 23rd December. आज का दिन is very special. मैंने इसलिए vlog करना start कर दिया because Harshit is coming back for like a very small amount of time, but I'm just happy. I'm going to meet him. So yeah, इसलिए मैंने vlog start कर दिया. His flight is at 6 o'clock, 6:15 or 20 ऐसे है शाम को. I have to go and pick him as well. अभी के लिए I have makeup on because I'm trying to finish a YouTube video and some reels. जल्दी I just want to be done with the work. I don't want to spoil my mood कि मेरा काम नहीं हुआ है और मुझे जाना है. So I'm just gonna quickly do this and see you sham. I'm really happy that I'm getting to meet him थोड़ा more frequently. Like if you've been following this channel, then you know you've been a part of our long distance journey. कितने time we couldn't meet each other because of COVID. So the fact that I got to see him thrice this year is amazing, and I feel like 2022 भी थोड़ा एक अच्छे note पे end हो रहा है. So yeah, I'll see you when I'm getting ready for the airport. Okay, so I'm getting ready to pick up my boyfriend. I was thinking of wearing this tube dress, but ये बहुत excessive हो गया. I have this skirt from Urbanic. I think it's okay. तो मुझे इतनी excitement हो रही है. मेरी 15 मिनट में cab भी है. I don't even want to. लेकिन मेरा ध्यान भी नहीं लग रहा है. तो बस इतना टाइम बचा ही नहीं कि मैं बालों पे कुछ करूं. लिटरली गुड़गांव की पहचान. मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं आज लेट हो चुकी हूँ. प्रॉब्ली वो बाहर खड़ा होगा, पर ठीक है. कुछ तो चेंज होना चाहिए, कुछ तो नया होना चाहिए. मुझे लिटरली नवंबर का टाइम याद आ रहा है जब मैं वियतनाम के लिए जा रही थी. आई वॉज क्राइंग इन द कैब क्योंकि मुझे पता ही नहीं था मेरी फ्लाइट रीस्केड्यूल हो चुकी है. प्लस मैं ऑलरेडी ट्रैफिक की वजह से बहुत लेट हो गई थी. जिसने व्लॉग देखा है उसे पता है. इस बार अच्छा लग रहा है कि मैं आराम से एयरपोर्ट आ रही हूँ यहाँ पे. वाह, आज ये एस्केलेटर भी नहीं चल रहे, पूरा चल के जाना पड़ेगा. मैंने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया, मैं घर के चप्पल पहन के आ गई हूँ. ओके, इट हैज अराइव्ड. ये रहा. आई थिंक अराइवल्स पे खड़े हो जाते हैं थोड़ी देर के लिए. मिल जाना चाहिए वो. ही इज कमिंग. सूटकेस पे एकदम रैप करवा के. मैं तुम्हें कॉल करने की कोशिश करी, कुछ हो ही नहीं रहा था. सीटी तुम मुझे बोल रहे हो, तुम ज्यादा तैयार होके आए हो. लुकिंग हैंडसम. मेरा ऑन है हॉटस्पॉट. से हाई टू माय स्नैपचैट. स्नैपचैट भी होता है. आई नो, इट इज अमेजिंग. So, ये मेरे घर के सामने का पार्क है. And I'm just noticing सुबह 6 बजे people are up and playing badminton. अंधेरा है भाई. And they're playing badminton. Like I'm happy for them, good for them. But मुझे भी लाइफ में इतना मोटिवेशन चाहिए. मैं सुबह 6 बजे अंधेरे में डोसा क्रेव कर रही हूँ. यहाँ लोग बैडमिंटन खेल रहे हैं. Oh my God. मुझे सो जाना चाहिए.
Hi everyone, so it's almost evening. सुबह हर्षद की 7 बजे की फ्लाइट थी तो हम 4 बजे उठे थे. मैंने उसे सी ऑफ कर दिया था एंड देन मैं 4 से 6:30 बजे तक जगी रही हूँ बिकॉज आई वॉज क्रेविंग डोसा. एनीवेज उसके बाद आई स्लेप्ट अगेन, woke up at 1, did some work. अभी you can see I have some makeup on. The best thing is today is Christmas Eve, so I'm going to my friend's place. उसने पूरी prep कर रखी है. We're doing the Secret Santa thing and आशु और मेरे गिफ्ट्स रेडी हैं. I just have to wrap it. आशु कहीं बाहर गए अपनी फ्रेंड के घर, बस वो आ जाए उसके बाद वी हैव टू लीव. एंड आई एम प्लानिंग कि मैंने अभी ब्लैक पहना है बट ऐसा है कि रेड या ग्रीन तो पहन ही लो. तो आई एम जस्ट थिंकिंग कि मैं क्या कर सकती हूँ. आई डोंट वांट टू वेयर पजामास एंड स्टफ. सो या दिस इज गोइंग टू बी आवर क्रिसमस. आई डोंट नो न्यू ईयर्स का क्या है बट क्रिसमस के लिए आई एम रियली एक्साइटेड. ऑल्सो इफ यू वंडरिंग हर्षित कहाँ गया है, वो लखनऊ गया है. उसका घर लखनऊ में है. आई डोंट लिव इन लखनऊ एनी मोर, तो आई डोंट थिंक सो मिल पाएंगे इस बार. बट या आई विल सी हिम सून, थोड़े दिनों में. तो या इसलिए मैं रो नहीं रही हूँ बिकॉज आई नो आई सी हिम. डोंट वरी. To 6 days later. आई कांट बिलीव 30 तारीख आ चुकी है. ऐसे ऐसे कुछ ना कुछ करते करते पूरा हफ्ता चला गया. आई वॉज गोइंग टू व्लॉग एवरीथिंग बट आई थिंक इट्स नाइस दैट आई डिडंट रिकॉर्ड एनीथिंग. तो अभी मैं ये जल्दी से रील शूट करती हूँ. इट्स फॉर दैट गारमेंट स्टीमर एंड आई हैव टू डू 3 लुक्स. और फिर मुझे पैकिंग भी करनी है. लेट्स डू इट. तो मेरा प्लान था इनिशियली न्यू ईयर्स का कि आई वॉन्ट टू स्टे विद माई फ्रेंड जो दिल्ली में रहती है. फिर शी सडनली मेड अ प्लान कि वो अपने घर जा रही है. आई वॉज स्टिल फाइन कि मैं अपने घर पर अकेले न्यू ईयर्स मना लूंगी. आई डोंट माइंड. कभी कभी ये होता है ना कि आप इतने सारे लोगों से मिलते रहते हो कि इवेंचुअली योर सोशल बैटरी जस्ट डाइज आउट. मेरे साथ वो हो गया था ऑनेस्टली. बट आई डोंट नो, सबने मुझे ऐसे बोले कि यार न्यू ईयर्स पे अकेले रहोगे, ऐसा मत करो. इवन दो आई वॉज फाइन विद इट बट धीरे धीरे मेरे अंदर भी वो कल्टिवेट हो गया. शिट, क्या मैं अकेले रहूंगी. फिर आई मेड दिस इम्प्रॉम्प्टू 2 दिन पहले का प्लान कि यू नो व्हाट, आई एम गोइंग टू लखनऊ. मेरा भाई और उसकी फ्रेंड वैसे भी जा रही थी तो आई ऑलरेडी हैड अ गद्दा. लाइक अगर मेरी कंफर्म भी ना हो तो मैं शेयर करके इन लोगों के साथ तो चली ही जाऊंगी. एंड या दैट्स व्हाट वी आर डूइंग. मैं लिटरली कैमरा नहीं लेके जा रही हूँ. आई डोंट वांट टू शूट एनीथिंग. आई जस्ट वांट टू रिलैक्स फॉर 4 days. मैं 3rd की रात को निकलूंगी. आई हैव स्टिल नॉट डन माई बुकिंग्स. लेट मी नो हाउ डिड यू सेलिब्रेट योर न्यू ईयर्स. लाइक I was actually very excited about spending New Year's alone क्योंकि उसी से आप अपने आप को फील कर सकते हो. You can literally sit and absorb the things that have happened with you in the last 10 days or 20 days. If you are somebody young, make sure that you give yourself time बीच में where you are spending time with just yourself. हो गया, सब बन गया. ठीक है दीदी, 2 तारीख को आ जाइएगा शाम को. ठीक है. आई हैव अ फ्रेंड्स बर्थडे टू अटेंड. जो वैसे मजाक में 3 महीने पहले बोलती थी कि यार मैं आऊँगी एंड सरप्राइजिंगली वो हो रहा है. एंड आई ऑल्सो फील नाइस अबाउट द फैक्ट कि मैं दिवाली पे घर नहीं गई थी. तो ठीक है, अभी चली जाती हूँ. आई थिंक जब से हम गुड़गांव है तब से हम लखनऊ नहीं गए, विच इज़ अ वेरी वियर्ड फीलिंग. जाके देखना चाहती हूँ मुझे कैसा फील होता है वहाँ पे. एंड या आई थिंक नाउ आई सी यू व्हेन आई एम इन लखनऊ. A few moments later. आशा कुछ बोलना चाहते हो तो? किसकी टिकट बुक कराई है तुमने? कहाँ से? लखनऊ से दिल्ली, जबकि वी आर स्टिल इन गुड़गांव. नॉट मी, दिस इज हिम. टिकट तुमने तो नहीं बुक करी. हम लोग को क्या हो रहा है यहाँ पे? चल जा यार भाई, बिल्कुल ही नहीं चली है. Our train is at 11:25. जोक भाई साहब 29 हो गया यार. मुझे लगता है बाकी बच्चे तो ये डिसाइड कर रहे हैं कि लखनऊ जाना भी चाहिए कि नहीं. देखो उनको हम ये बोलेंगे ना कि देखो हम कल आ रहे हैं, उन्हें ये थोड़ी ना पता कि हम कल कितने बजे आ रहे हैं. हम तेजस लेके भी जा सकते हैं. तो मतलब तुम लोग 30 घंटे बिताओगे लखनऊ में? लिटरली कोई सेंस नहीं लग रहा है. पता है आपको ये
हमारा ड्रॉप ऑफ टाइम हो चुका है 11:55, 2 मिनट कम हुए हैं, बट हम अभी भी उसी स्पॉट में हैं एंड वी आर प्लानिंग कि या तो मैं अपनी फ्रेंड के घर रुक जाऊं या फिर हम स्ट्रेट अवे बैठेंगे। हम एयरपोर्ट पे बैठेंगे, मैं बता रहा हूँ। मुझे भी लग रहा है कि हम अब एयरपोर्ट पे बैठेंगे सुबह की 5 बजे की फ्लाइट के लिए। यार आई एम नॉट रेडी फॉर एयरपोर्ट। Literally thinking about that. हाउ कैन यू थिंक अबाउट द लुक अभी? 11 बज चुके हैं और ट्रैफिक अब खुला है। 11 भी नहीं बज रहा, क्यों खुला? 11:08 पे खुला है। व्हाट द फक? खुला नहीं, अभी भी दूर है। अभी भी बहुत दूर है। अभी भी हम अब जाके 50 मीटर आगे आए हैं उससे जहाँ हम खड़े थे। हम जाके मतलब किस तरह दिखा है एक बार। Do you think we can reach? You still have hopes? अगर एरो सिटी वाले मेट्रो स्टेशन पूछे तो श्योर वो 11:25 से पहले। This is a lesson. भाई गलती से भी मेट्रो के अलावा कुछ नहीं लेना है। और एक और एक्साइटिंग चीज, मेरे भाई ने मेरी तो वैसे भी टिकट गलत कराई थी। शक्ल लगा नॉट लाइक वी आर गोइंग, बट अगर हम गलती से पहुंच भी जाते भाई जो हो नहीं रहा उसके बारे में क्यों सोचना। इट हैज बीन अ वेरी एक्साइटिंग 2 hours। आजमगढ़ कौन सा है? नहीं, वो निजामुद्दीन रेलवे हमारी वाली जाती ही नहीं है वहाँ पे। सुनो, वो आगरा की होती है ना, तो आगरा तो चल लेता है। वहाँ से क्या करेगी? She wants to train hop. हमें ना बॉर्डर नहीं। Just capturing our last day of 2022. वागिशा, तुम्हारा कोई मैच हमें किसी क्लब में एंट्री दिला सकता है कल? My God, guys, लखनऊ तो चलना है। क्या बात कर रहे हो? लखनऊ चलना है। तुम लोग ने सबसे सस्ता किसमें देखा था? मेक माई ट्रिप पे पूरा सब ये रही चीप टिकट पे भी बढ़ गया है। सुनो दीदी, आप यात्रा.com से हम कर रहे हैं। Oh my God! हमारी टिकट्स कितने की हुई थी? The thing is, यार इसकी आना जाना पूरा 5,000 में खत्म था मिला के। मैं कर दूं क्या? भैया आपको मजा आ रहा है हमारे साथ घूम के? आज तो आपको बहुत ही मजा आया होगा। अब फिर याद भैया सोच निकल क्यों नहीं रही है? लोग कहाँ जाना ही नहीं चाह रहे हैं हमारे। 2002 बॉन्ड्स हैं ये सब। Oh my God, इस टाइम पे सबको फील नहीं करना है। हम बच्चे हैं। प्रोसीड टू पेमेंट कर। गॉड प्लीज मेरे अकाउंट में पैसे हो, प्लीज प्लीज। नंबर मिल गया। योर फ्लाइट बुकिंग इज कंफर्म। गाइस, हम लखनऊ जा रहे हैं। अब फाइनली हम क्लब जा रहे होते तो भी हमारे नहीं लगता। अब आप हमें छोड़ दीजिए। हाँ, ये दे दीजिए। तीसरी छोड़ दीजिए। ये अलाउंस है ही हमारे पास। 15 है। 15 हो जाएगा आराम से। ओके, थोड़ी सीरियस बातें कर लेते हैं। तो हम अपनी फ्लाइट से 7 घंटे पहले पहुंच गए थे। ऑब्वियसली वी डिड नॉट गेट टू चेक इन, सो वी वेंट डाउन इन सर्च ऑफ सम बेंचेस टू सिट एंड ईट फूड। बहुत घंटे काटने थे यार। वी फाइनली ऑर्डर्ड सम फूड। फाइनली एक्साइटमेंट कम हो गई है। 2 घंटे निकल चुके हैं। तो आई एम नॉट किडिंग, आई थिंक हमने पूरी रात सिर्फ खाया है। What you see right now is just round 1. I will make a proper reel of everything that we ate क्योंकि बनता है। खाने पीने के बाद we finally sat outside and started discussing resolutions. It was officially 31st December, so I think making resolutions was in the air, like we couldn't avoid it. I can't believe मैं इतना लाइट पैक करके ले जा सकती हूँ लाइफ में। एक दिन के लिए मैं 4 दिन के लिए जा रही हूँ। एक्सक्यूज मी, इतनी खाली सिक्योरिटी मुझे कभी नहीं मिली है दिल्ली एयरपोर्ट पे। और लास्ट टाइम यहाँ तक लाइन थी इंटरनेशनल वाले में एंड मैं बस रो रो के क्रॉस करके आई हूँ पूरा। कौन कहता है दिल्ली में बहुत सिक्योरिटी लाइन लगती है? सुबह 4 बजे की फ्लाइट कराया कर। आई थिंक गॉड इज फाइनली गिविंग अस सम कंफर्ट, सम होप, सम बिकॉज वी हैव अ लॉट ऑफ टाइम। I found the perfect place to eat. मुझे कल बाल भी धोने पड़ेंगे आज, बहुत ऑयली हो गए। मुझे भी नहाना पड़ेगा। इतनी जल्दी पहुंच के भी हम लेट क्यों हो रहे हैं? हमें अभी भी 12 गेट्स जंप करने हैं। काफी अंडरएस्टिमेट कर लिया तुमने सारी चीजें। 56 3 आई एम डन। अब तो नहीं भागना, अब हम आराम से चल सकते हैं। गाइस, हैप्पी फेसेस। हम फाइनली लखनऊ जा रहे हैं। प्लीज
Come on. Sorry, you just made us run for 5 minutes. I did not make you run. A few moments later. हमें ये अवसर फिर दें। एयर हो गया, एशिया से अवसर पूरा यात्रा हो गया। करने थैंक यू लिटरली आधे घंटे की फ्लाइट के हम 6 घंटे से एयरपोर्ट पे बैठे हुए थे। हम पहुंच गए थे। Not going to lie, I was actually crying on the New Year's itself. Lucknow Jana was a weird roller coaster. But I do have some fun footage from the day I got piercings done. मैं बहुत टाइम से सोची थी करवाने का and I finally did it on the 2nd Jan. 10 मिनट का काम में 40 मिनट लगे because I was just not satisfied with the piercings. My God. मैंने कुछ नहीं होता है, इतना ओवर एक्टिंग मत करो। इधर ही करिए हो गया? नहीं इधर ही सर करिए हंस रहे हैं हिलाइएगा नहीं अभी नहीं कैसे पिल्ले की तरह तुमने कहाँ डर रही हूँ दूसरे में हिम्मत आ जाती है पहले वाले में ज्यादा अब उसके बाद जब तुम अब पियर्सिंग कराओगी ना मैं कहेगा ठीक है मैंने सही लग रहा है गुड Honestly, they look so good. I'm so excited to finally style them. And दर्द बिल्कुल भी नहीं हुआ यार, बहुत ही bearable सा दर्द था. मैं बस थोड़ा ओवर रिएक्ट कर चाहती हूँ. Hi everyone, it's officially 2023. पहला जो वीडियो गया था that was shot in 2022. I just wanted to wish my Sunflower Squad ऐसे live in a happy mood. Happy 2023. जी भैया, हाँ तो 4th फ्लोर पे आना. Oh my God, 2 दिन से हमारा इन्वर्टर खराब है. A few moments later. ओके टेक 2 मैं लिटरली गर्म पानी कप में लेके पी रही हूँ क्योंकि कल रात से मेरा गला भी बैठ चुका है. Anyways, let's talk about the things that I wanted to. So I wanted to wish you guys a very very happy 2023. I really hope all your dreams come true. I really hope you find the strength to work for them. I really hope you have that वो inherent positivity जो होती है ना when you're doing things that you love and you're just going through your day feeling happy. I really hope majority of your days of this year go by like that. Same goes for me. I want that as well. I think last year I was dealing with so much personally कि मैं constantly ना एक low phase में रही हूँ. Like even when good things were happening to me, मेरा दिमाग was functioning and focusing only on things that I did not have, only on things that I wasn't able to do, just constantly criticizing myself. And उन्हीं सब चीज़ों में 1 साल निकाल दिया मैंने. But this year I want to change that. I want to be happy every day. I want to work on things that make me happy. I want to take one day at a time. In one of my last sessions, November end में, I knew कि year end आ रहा है. I knew I haven't done things that I had planned. I was feeling so sad in my therapy कि the therapist had to make me sit down for 10 minutes and write all the good things. And there were a lot of them. मेरे साथ इतना कुछ अच्छा हुआ था मुझे उस टाइम पे याद ही नहीं था कुछ भी because I was constantly focusing on things जो नहीं workout कर रही थी. Few of them were I took 3 trips खुद स्पॉन्सर करके. आई टुक 1 month का पूरा ब्रेक एंड उसमें मैंने शिफ्टिंग भी कर ली टू सच एन एक्सपेंसिव प्लेस. आई वॉज दैट फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग. उस लिस्ट में भी एक चीज़ मैं भूल गई थी. उस मेमोरी को मैंने इतना दबा दिया था मुझे अभी भी समझ नहीं आ रहा क्यों मैंने वैसा किया. लास्ट ईयर मैंने जब वीडियो पोस्ट करी थी उसी के कुछ दिनों बाद आई एक्चुअली रिसीव्ड माई सिल्वर प्ले बटन. 20 जैन की डेट लिखी हुई है इस पे एंड आई रिसीव्ड इट टुवर्ड्स द एंड ऑफ जैन. मैंने इसका अपना फर्स्ट इंप्रेशन एंड अनबॉक्सिंग भी रिकॉर्ड करी थी बट आई वाज सो लो एंड सो सैड एंड मतलब मेरी शक्ल पे दिख रहा है कि मैं बहुत परेशान हूँ. ऑनेस्टली आई वाज फेकिंग माई हैप्पीनेस फॉर दिस एज वेल उस टाइम पे. मुझे इनफी से कभी ऐसे अप्रिसिएशन नोट्स नहीं मिले. मुझे तो मेरा नाम भी है. मेरे दिमाग में इतने सारे फिल्मी इंस्टेंसेस चल रहे हैं ना. मेरा जैन लिटरली हैज बीन द वर्स्ट मंथ. 8 महीने की थेरेपी के बाद फाइनली आई हैव कम टू द पोजीशन वेयर आई कैन अप्रिशिएट गुड थिंग्स दैट हैव हैपेंड फॉर मी. ये सिल्वर प्ले बटन ना सारे क्रिएटर्स के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है. मेरे लिए भी था बट समहाउ वो इंपॉर्टेंस एंड वो हैप्पीनेस खो गई थी कहीं. सो आई वॉन्ट टू कीप दिस in front of my eyes. कहीं भी रख लूँगी. I want to see this every day. So this is going to be in my bedroom. And yeah, let's just unbox it together. Wow. Oh my God. इसमें मेरा नाम है guys. I did get my letter. And finally This has my name. मैं literally 11 महीने से उसे छुपा के बैठी हुई थी because I don't know why. This is so pretty. ये मेरे बैकड्रॉप में जा रहा है permanently. कहीं ना कहीं तो मैं चिपका दूंगी. Oh my God, this looks so good.
मुझे काफ़ी लोगों ने पूछा भी था कि आपका प्ले बटन क्यों नहीं आ रहा, प्ले बटन क्यों नहीं आ रहा. आई हैड टू स्ट्रगल अ लॉट फॉर दिस, यू नो. आपको एक्चुअली अप्लाई करना होता है creatororawards.com पे, एंड आई गॉट अ मेल दैट आई एम नॉट एलिजिबल. एंड आई कॉन्टैक्टेड ऑल माई क्रिएटिव फ्रेंड्स कि ऐसा क्यों हो रहा है. एवरीबडी सेड मे बी इट्स बिकॉज you've created content that doesn't go by the guideline. Basically my sex toys videos and menstrual cup वाली videos. I'm like, इसकी वजह से मैं eligible कैसे नहीं हो सकती हूँ? Those are very crucial and important topics that I wanted to bring on my channel. And if they are rejecting me for that, I'm sorry, मुझे नहीं चाहिए. Finally जब ये आया, already I was going through so much कि मेरे अंदर खुशी ही नहीं थी इसकी. But yeah, I'm happy now. बैकड्रॉप में रहे ना रहे, मेरे बेड के बगल में ज़रूर रहेगा. I want to keep on reminding myself of everything that I worked for. जब मैं जॉब के साथ ये सब काम करती थी तब this was a far-fetched dream. All I wanted was that this becomes my job. And somewhere because of a lot of issues, वो zeal, वो happiness ही गायब हो गई थी. Anyways, this year I'm working on that. I'm actually feeling much more happier. We already have an intern working with us since 4 days as well. हमने एक outdoor shoot भी किया था. So things are going well. I am working on a lot of things and yeah. I'm just happy. Okay, wow, मैंने इसमें पानी भी गिरा दिया है. मैं पानी पी रही थी, वो उस पर गिरा दिया है. Shit. Even after getting the play button, my channel never got verified. मुझे उसके लिए भी एक अलग टिकट रेस करनी पड़ेगी. Also, I'm starting giveaways ऐसे randomly. मैंने 3 दिन पहले बैठ के 4 घंटे अपना पूरा PR सॉर्ट किया है. मैंने ना बहुत सारी चीज़ें कलेक्ट कर रखी थी कि मैं इनका गिवे करूँगी. And I never did. मैं ऐसे एक्सपायर्ड स्टफ नहीं देने वाली हूँ, डोंट वरी. इस वीडियो के लिए I have 2 giveaways planned. 2 of you will get these parcels, like curated stuff. I really want to give back to the community that has stood by me. इस साल का my motive is to find peace amongst the chaos, because chaos is a part of my life, and just to be grateful for everything that I have. So yeah, क्या मैंने giveaway का question बताया? So इस giveaway के लिए all you have to do is comment down your favorite video from last year and something that you want me to do this year and focus on this year on the channel, and that is it. I'll randomly select 2 of you guys. आज का sunflower shout out goes to this comment. They've used a random username, but this comment really cheered me up. मैंने रात में ये देखा था and I felt so happy about my work with this comment, so I slept with a smile actually. So thank you so much for leaving this comment. Also, I officially had to announce that we are going to upload Tuesdays and Fridays 6 PM dot. Even though मेरा second upload of the year ही delay हो गया because light नहीं थी, Wi-Fi नहीं था. I'm so sorry. थोड़ा delay होता रहता है यार, इतना तो life है. And yeah, that is all for this video. I really hope you found this, I don't know, helpful तो कहीं से नहीं था, cute and real. मैं finally अब जाके अपने बाल धो सकती हूँ because light है, geyser on है. But पहले I'm gonna edit this video and yeah, see you in the comment section. Okay, bye. तो यार पानी गर्म करके मैं जैसे ही रखती हूँ, लिटरली 1 मिनट में वो ठंडा हो जाती है, फिर ठंडा हो गया है. Anyways, that is all. मैं तो ब्लैबर करती रहूँगी. I'll see you now on Friday, 6 PM.